हेलो गाइस, तो शक्तिमान तो यार आज हम लोन वोल्फ रैंकड में आ चुके हैं। 1v1 में एक बंदा सामने है, हेडशॉट की ट्राई करेंगे डेजर्ट ईगल से। अभी मारते हैं, हेडशॉट लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना और सब्सक्राइब भी चैनल को ज़रूर करना। चलो हेड लेते हैं बंदे को। अबे निकल जा बाहर। ओ भाई हेड भाई यार, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो और वीडियो को लाइक भी कर देना।